पिला के सिरी कोई नहीं एक्सपीरियंस बंदा हो नहीं होता। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू अनदर व्लॉग। आज अपने फार्म जा रहे हैं। खुदा कहाँ जा रही हो? के फार्म बकरियां देखने। क्या करोगी आप वहाँ पे? और मुन्नी कहाँ है? मुन्नी सो गई है? और जी फार्म पहुंच गए हैं। जैसे कि आपने देखा रोड्स वगैरह भी ज़बरदस्त बन चुकी हैं अब तो। और आपके फार्म के जानवर आपको दिखा दें। यहाँ पे डिफरेंट तरह की ब्रीड्स मौजूद हैं, जैसे टापरे भी हैं, टेडी बकरे भी हैं हमारे पास, और ये सारे खीरे हैं अभी एज में भी 3-4 महीने, 5 महीने, 6 महीने के बकरे हैं। इसमें गुलाबी बच्चे भी हैं और जो है टापरे हैं, टेडी ज़्यादातर हमारे पास मौजूद हैं जिनकी डिमांड ज़्यादा होती है। कस्टमर्स के भी हैं जो कि यहाँ पे पलवाने के लिए उन्होंने रखे हुए हैं। ये कामोरी बकरा है गुलाबी, और ज़बरदस्त इनको खुराक दी जा रही है। सेहत आप देख सकते हैं माशाल्लाह, 4-5 महीने के बच्चे हैं सारे, और ज़बरदस्त सेहत में मौजूद हैं। ठंड के लिए हमने ये कि कर्टन्स वगैरह भी लगा दिए हैं। ये पूरा एरिया बकरियों का है जिससे हम ब्रीडिंग वगैरह करवा रहे होते हैं। माशाल्लाह बकरियां बिल्कुल सेहत में ज़बरदस्त मौजूद हैं। एक ब्रीडर यहाँ पे रखा हुआ है हमने बीच में, और ये गुलाबी बकरियां भी हैं। ज़्यादातर गुलाबी बकरियां हैं हमारे पास, और कुछ टेढ़ी बकरियां भी हैं। और ये देखें आप, माशाल्लाह ज़बरदस्त सेहत में सारी बकरियां मौजूद हैं इस वक्त। और ये एरिया जो है वो बच्चों के लिए बनाया है, एक छोटा बाड़ा जिसमें सारे बच्चे मौजूद हैं छोटे।
का बच्चा अभी Experience बनता जस्ट हो 1 वीक पहले ही पैदा हुआ है। देखिए माशाल्लाह बच्चे कितना एंजॉय करते हैं। और इसी के साथ ये वीडियो एंड करेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। डिटेल्स अगर कुछ भी चाहिए हो तो कमेंट में इनबॉक्स करें। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।